तो ये पूरा इसका हम बुशिंग सेट पूरा इसका रिप्लेस कर रहे हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। और स्टीयरिंग के रेक में भी नॉइस है, पूरा कड़कड़ करके रेक का डंपर में आवाज़ है, तो इसको भी हम रिपेयर करके लेंगे। हाय फ्रेंड, तो आज हम काम करने वाले हैं मर्सिडीज GL है 350 CDI है। एक्चुअली इसमें इसका सस्पेंशन का प्रॉब्लम है, सस्पेंशन का बुशिंग वगैरह और स्टीयरिंग बॉल जॉइंट स्टीयरिंग में सब काम है, तो ये सब काम करने वाला हो। इसका पूरा सस्पेंशन का हम काम करेंगे, जो इसमें पार्ट्स गया रहेगा उसको हम रिप्लेस करेंगे। इसका सारा बुशिंग का जो पार्ट्स है ना, जो सब फ्रेम का और लोअर आर्म बुशिंग का, डिस्पेंसर का, जो इस पर 3 बुश आता है, इस पर ये पूरा इसका ख़राब हो गया है, यानी क्रैक हो गया, टूट गया है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं टूटा हुआ है। तो ये पूरा इसका हम बुशिंग सेट पूरा इसका रिप्लेस कर रहे हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। और स्टीयरिंग के रेक में भी नॉइस है, पूरा कड़कड़ करके रेक का डंपर में आवाज़ है, तो इसको भी हम रिपेयर करके लेंगे। स्टीयरिंग को भी हम रिपेयर करके लेंगे। और इसका पूरा बुशिंग का सेट, जो लोअर आर्म का सब फ्रेम और ये डिफरेंसर का बुशिंग पूरा हम इसका रिप्लेस कर रहे हैं, जो कि पूरा ख़राब है। इधर देख सकते पूरा ये ऐसा खुला हुआ है, इसको पूरा ये 1 पीस में से पूरा खोलना रहता है फ्रेम। और इसका इंजन भी इसके फ्रेम के ऊपर ही रहता है, जो कि इसका ये इंजन माउंटिंग है, और माउंटिंग भी पूरा ये टूट गया है, ख़राब हो गया है। इसका इंजन माउंटिंग और बुशिंग सेट पूरा इसका हम रिप्लेस कर रहे हैं। ये इसका डिफरेंसर का बुशिंग सेट है, देख सकते हो पूरा कैसा क्रैक हो गया, पूरा फट गया है। ये इधर देख सकते हो, ये कैसा पूरा फट गया ये। हाँ, तो इसका भी ये 3 बुश में आता है, इसके डिफरेंसर में देख सकते हो, इधर आता है तो इधर। तो इसका ये एक्सल है, ये नॉर्मली कैसा अपन गाड़ी का निकालते हैं एक्सल, सेम इसको भी ऐसे कटा के बाहर निकालना रहता है। और यहाँ पे इसका ये देख सकते हो, इधर पे अपना एक्सल फिटिंग होता है, तो नॉर्मली इसको एक्सल भी इसका नॉर्मली एकदम निकालना रहता है। ताकि जो इसमें इंजन का ब्रैकेट होता है, उसमें लगा के हमने इसको ऐसा इंजन को स्टेबल किया हुआ है, इधर देख सकते हो। तो ये देख सकते हो, इसका ये सब बुशिंग सेट है पूरा, ये अपना पूरा लोअर आर्म का बुशिंग सेट है, ये लोअर आर्म का और सब फ्रेम का, ये अपना सब फ्रेम का है, और यह अपना डिफरेंसर का है। ये पूरा बुशिंग सेट है इसका, यहाँ पे देख सकते हो। ये इसमें जो फिटिंग है, ये बुश टूटा हुआ है, ये अपना इस तरह है, 4 पीस ये है, और ये अपना 3 पीस डिफरेंसर का, ये डिफरेंसर बुशिंग सेट है। और ये अपना लोअर आर्म का, अपर लोअर का ये पूरा। तो इसको हम पूरा टर्नर फिटिंग करेंगे, लेंगे इसको। तो जो यहाँ पे देख सकते हो, हमने स्टीयरिंग भी रिपेयर करा लिया इसको, और ये भी फिटिंग कर दिया। इसका ये डिफरेंसर है, बुशिंग वगैरह सबने प्रेस करा लिया है। और बाकी इधर इसका ये इंजन माउंटिंग है 2, और ये ब्रेक पैड और स्टीयरिंग बॉल जॉइंट, बैलेंस रोड बूस, ये सब हम इसको फिटिंग कर रहे हैं। ये सारे बूस जो टूट गए थे, सब हमने सब नया प्रेस करा लिया, इधर देख सकते हो। ये सारे हमने इसको चेंज किया हुआ है। इसका ये लोअर आर्म का बूस है, ये राइट का है, और अपना उधर लेफ्ट का है, वो फिटिंग कर रहे हैं उसमें हम। ये इसका अपर लोअर आर्म का बूस है। तो ये सारा हम इसको नीचे इसको कंप्लीट कर लेंगे। इसका स्टीयरिंग, डिफेंसर और ये लोअर आर्म सब बाहर पूरा कंप्लीट करके, फिर इसको हम 1 पीस में ऐसा इसको ऊपर फिट कर देंगे, जो कि अपनी गाड़ी इधर देख सकते हो, ये स्टैंड पे है अभी ये। तो फिटिंग अपना भी ये चालू है, कट करके बनाया हुआ इसका, कट किया पाना इसका इंजन माउंटिंग खोलने के लिए, छोटा पाना वहाँ पे लगता है। ये देख सकते हो, ये अपना नया माउंटिंग है, देख सकते हो, इसमें ज़रा भी प्ले नहीं है। ये कैसा पूरा हिल रहा है, डगर डगर देख सकते हो। ये देख सकते हो कैसा प्ले हो रहा है, पूरा बैठ गया ये माउंटिंग पूरा। तो इस तरह ख़राब होता है और लीकेज हो जाता है, ये लीकेज हो गया है, पूरा बैठ गया है ये। तो ये अपना नया वाला एकदम परफेक्ट है, ये ज़रा भी इसमें प्ले नहीं है। तो इसको फिटिंग करते, क्योंकि अपने को सब फ्रेम लगाने से पहले इसको फिटिंग कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, तो फिर बाद में अपने को अप डाउन करके फिटिंग करना पड़ेगा। तो अभी अपना सब फ्रेम पूरा खुला हुआ है, तो इसको पहले हम माउंटिंग दोनों इंजन का फिटिंग कर लेंगे, फिर सब फ्रेम इसको फिटिंग करेंगे। तो फिटिंग करते इसका भी इंजन माउंटिंग है। ये दूसरा वाला माउंटिंग भी हमने खोल दिया, ये देख सकते हो। ये उधर है लेफ्ट का, और ये अपना राइट का है, और देख सकते हो ये कुछ इस तरह फिटिंग रहता है। फाइबर यानी प्लास्टिक का बॉडी है, ये देख सकते हो। इसके ऊपर एक पत्थर रहता है, अपने को खोलना रहता है, जो ये अभी हमने खोला है, ये 20 के लेंकी से, इधर 20 के लेंकी रहता है स्टार वाला।
सब फ्रेम पूरा फिटिंग हो गया है, डिफरेंसर, एक्सल और लोअर आर्म सब फिटिंग हो गया, देख सकते हैं लेफ्ट और राइट का बॉल जॉइंट वगैरह सब। अभी सिर्फ इसको अपने को इसमें फिटिंग करने का इसके। ये रहा इसका सब फ्रेम, इधर देख सकते हो हमने संबलपुर का इसको पूरा इधर फिटिंग किया हुआ है ऊपर लेके। निकाल लो अभी। पकड़ा ना भाई। ये अपर का इसका लोअर आर्म लगाने के बाद में इसका सॉकअप लगेगा। ये तो एक नट अंदर से रहता है 16 का, ये इधर पे। इसका ईयर सस्पेंसर सॉकअप है, देख सकते हो ईयर सस्पेंसर। तो अभी इसको फिटिंग होएगा, इसका ये अपर आर्म का जो लोअर आर्म फिटिंग हुआ है, तो अभी ये फिटिंग होएगा अपना सॉकअप। इसका ये ईयर सस्पेंसर सॉकअप इस तरह फिटिंग होगा, देख सकते हो। अपना राइट का भी ईयर सस्पेंसर इधर लग गया, देख सकते हो ये सॉकअप भी पूरा। और इधर हमने ऊपर का भी टाइट कर दिया, इधर पे इसका ईयर का पाइप है, दोनों साइड का हमने टाइट कर दिया। ये इधर देख सकते हो ये साइड का भी सब टाइट हो गया। ये करो, बस करो। तो फाइनली पूरा अपना टाइट हो गया गाड़ी, ये पूरा सस्पेंसर फिटिंग इधर देख सकते हो, ये पूरा फिटिंग हो गया इधर पे अपना। ये पूरा अपना कंप्लीट फिटिंग हो गया इधर देख सकते हो। अभी इसका हम ट्रांसमिशन का ये ऑयल डाल रहे हैं, गियर ऑयल। देखो क्या कर रहा। अरे तो रुको ना 5 मिनट। तो यहाँ पे इधर ऑयल डालना रहता है, इधर पे देख सकते हो डिस्पेंसर का। उतारो। तो ये गाड़ी पूरा अपना कंप्लीट हो गया फिटिंग हो गया। आराम आराम से आनंद। इधर भी पूरा फिटिंग हो गया, पूरा कंप्लीट। फ्रेंड अपना पूरा सस्पेंसर का काम पूरा कंप्लीट हो गया। हमने गाड़ी का टेस्ट ड्राइव भी ले लिया है और अभी हमने गाड़ी को 0 ग्राउंड लेवल पे लिया हुआ है गाड़ी को। तो यहाँ पे जो भी देख सकते हो यहाँ पे यस मैटिक का अपने को माल फंक्शन जो यहाँ पे आ रहा है, तो एक्चुअली इसको अपने को क्या है ना कैलिब्रेशन करना होता है। तो अपने पास ये लॉन्च का स्कैनर है, इससे मैं भी इसका कैलिब्रेशन करने वाला हूँ, जो कि यहाँ आप देख सकते हो। तो अभी यहाँ पे सिस्टम सिलेक्शन में जाएंगे और इस तरह पे अपने को ईयर मैटिक सेलेक्ट करना होता है, यहाँ देख सकते हो। और इग्निशन अपना ऑन होना चाहिए। पहले रेड द फॉल्ट कोड चेक करेंगे, तो यहाँ देख सकते हो अपने को इतना सारा फॉल्ट कोड आ रहा है। तो अपने इसमें काम किया होता है, इसके लिए बाकी का और सब फॉल्ट कोड आ रहा है। सो का हमने खोल फिटिंग भी किया हुआ है। तो इसको पहले यहाँ से क्लियर फॉल्ट कर लेंगे, क्लियर फॉल्ट कोड। ओके, अभी यहाँ से स्पेशल फंक्शन में जाएंगे, टैग इन प्रोसेस में जाएंगे, ये लेवल कैलिब्रेशन यहाँ देख सकते हो। इसको ओके करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे। तो ये अपना डिफरेंस इसमें वैल्यू शो कर रहा है, जो कि आप देख सकते हो। और फिर अपने को यहाँ पे क्या बता रहा है, लेफ़्ट का फ्रंट जो दिख रहा है 50 -50 -10, मतलब क्या है ना चारों का जो अपन इसमें माइनस में लेके आएंगे ना इसको, यानी 10 से कम भी नहीं होना चाहिए। यानी इसमें है ना ये 10 से कम भी नहीं होना चाहिए, 9 रहेगा तो भी नहीं होएगा, यानी 50 से ऊपर ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, 10 से कम नहीं होना चाहिए। तो ये अपना ये 44 32 है। तो अभी इसको अपन क्या करेंगे, इसको माइनस में लाएंगे। तो से प्लस माइनस करके अपने को इसको माइनस में लाना रहेगा, 8 से और 10 से ये माइनस में होएगा। नहीं तो ये आपको मैं दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ से अब नेक्स्ट करूँगा ना तो नहीं होएगा। ये देख सकते हो क्या दिखा रहा है, लेवल कैलिब्रेशन वाज नॉट सक्सेसफुल, एक्चुअल वैल्यू ऑफ द लेवल सेंसर मस्ट बी इन द वैलिड रेंज।
समझे क्या। तो मैं वापस से करके दिखाया, नहीं होएगा जब तक इसको अपन इसको माइनस में नहीं लेके आएंगे। तो इसको 8 और 10 से माइनस करेंगे इसको, ये माइनस होएगा अभी। ये माइनस होएगा, ये -5 में गया, -10, इसको 8, अभी 8 पे अभी भी करूँगा तो नहीं होएगा, अभी हो जाएगा। अभी 21 14 है ना, यानी कि 10 से ज़्यादा है, 10 से कम रहेगा तो नहीं होगा, 50 से ज़्यादा रहेगा तो नहीं होएगा, देख सकते हो। तो अभी मैं इस तरह से नेक्स्ट करूँगा तो ये हो जाएगा, देख सकते हो। अभी यहाँ पे अपने को उसका एग्जैक्ट वैल्यू डालने का, जो अपने को इसमें डालना रहेगा। तो फ्रंट लेफ्ट में अपन डालेंगे इसमें, ये 3 इस पर सेलेक्ट करने का है। तो 4 पॉइंट डॉट डालेंगे, 1 डालेंगे, 2.8 एंड 7.7 तक का इनपुट कर सकते हो, वैल्यू यहाँ पे शो कर रहा है। तो ओके करेंगे। अभी राइट फ्रंट का 4 नंबर सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे, 4.1, ये अपना दोनों फ्रंट का हो गया। अभी राइट रियर का करेंगे, 5 नंबर सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे। तो इस पर डालूँगा मैं 1.4 डालूँगा, 104, ओके हो गया। और यहाँ पे भी 6 नंबर पे जाएंगे, अभी 1.4, ये अपना हो गया, इधर देख सकते हैं। तो यहाँ से अभी अब 7 पे नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे देख सकते हो ये अपना एक्चुअल वैल्यू है। अभी इसको ओके करेंगे। प्रोसेसिंग प्लीज़ वेट, लेवल कैलिब्रेशन वाज द सक्सेसफुल, हो गया, ये अपना हो गया अभी यहाँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो कोई यहाँ पे लाइट भी नहीं, सिर्फ राइट डिपेड बीम का लाइट का प्रॉब्लम दिखा रहा है, देख सकते हो। फ्यूल का है। और यहाँ पे अभी जो आ रहा था अपने को माल फंक्शन या मैटिक सस्पेंसर से रिलेटेड, अभी कोई इधर पे एरर नहीं आ रहा है। और यहाँ पे बैक जाएंगे, रेड द फॉल्ट कोड, नो फॉल्ट कोड, यहाँ पे कोई फॉल्ट कोड नहीं है जो यहाँ पे आप देख सकते हो। और मैं वापस से इग्निशन ऑफ करता हूँ, और ये इग्निशन ऑन किया मैंने, नो मैसेज, यहाँ पे देख सकते हो कोई मैसेज नहीं है। तो काफ़ी इजी करना है, और हमने इसको लॉन्च के स्कैनर से ही किया हुआ है, जो कि यहाँ आप देख सकते हो। और वापस से मैं रीड करके दिखाता हूँ, नो फॉल्ट कोड। फाइनली सब फॉल्ट कोड अपना इसमें क्लियर हो चुका है। और माल फंक्शन जो आ रहा था एयरमेटिक का, वो भी अभी नहीं आ रहा है। तो उसको फाइनली भी मैं एक टेस्ट ड्राइव लूँगा, जो कि आप देख सकते हो। गाड़ी अपना परफेक्ट चल रहा है, इसका अलाइनमेंट भी हमने करा लिया है, तो मौके हो गया। गाड़ी इधर लेफ्ट राइट भी नहीं जा रहा है। और यहाँ पे इसके क्लस्टर मीटर में कोई लाइट भी नहीं है, जो यहाँ आप देख सकते हो अभी सिग्नल लगा हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।